अरे सुनो सुनो सुनो, आपको पता है हम लोग पहले शादी में जाते थे, तो वहाँ पे जाते थे तो जब वो लेडीज लोग होते ना, वो सब एक साथ में सोते थे। और हमारे को तो सब जेंट्स लोग कहीं पे भी सुला देते थे। अब उस टाइम पे तो पता नहीं चलते थे। अब पता चला कि ये लेडीज लोग एक साथ में क्यों सोते थे। अब ये लेडीज लोग इसलिए सोते थे क्योंकि उनके माता में जो जुआ होते हैं उसको ट्रांसफर करना था। अब इसके माता के जुआ उसके माता में, उसके माता के जुआ इसके माता में, ऐसे ही काम चलते थे उनके। अब मेरे को जगह समझ में आया।